बर्थडे हो या एनिवर्सरी, केक के बिना सब अधूरा है। तो आपके इन्हीं खास दिनों को और भी खास बनाने के लिए यम यम किचन लाया है नियोपॉलिटन केक। इसके लिए हमें चाहिए 150 ग्राम ओरियो बिस्किट्स, जिसकी फिलिंग हम निकाल चुके हैं। बेलन से इसका चूरा बनाएंगे, फिर इस चूरे को एक बोल में निकाल लेंगे। अब इसमें मिलाएंगे 120 ग्राम पिघला हुआ बटर और चम्मच से अच्छी तरह मिला लेंगे। अब इसके बाद इस मिक्स को केक मोल्ड में पलट देंगे। इसे अच्छी तरह फैलाकर सेट होने देंगे और करीब 1 घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। आइसिंग के लिए खाली बर्तन में 90 ग्राम चीनी, 150 ml स्वीटन कंडेंस मिल्क और 100 ml मिल्क। मिक्सचर को अच्छे से मिला लेंगे और एक उबाल के बाद इसमें डालेंगे 120 ग्राम ब्लूमिंग जेलेटिन और इसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो एक मिक्सर में डालेंगे 400 ग्राम क्रीम चीज और तैयार किया गया स्वीटन कंडेंस्ड मिल्क का मिक्सचर। अब इन्हें अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। अब एक अलग बोल में हम लेंगे 300 ml व्हिप्ड क्रीम और अपना ब्लेंड किया हुआ मिक्सचर इसके अंदर ऐड कर देंगे। अब इसे अच्छे से विस्क करेंगे। तो हमारी केक की आइसिंग तो बनकर तैयार हो चुकी है। अब इसे 3 अलग अलग बोल्स में निकाल लेंगे और फ्लेवर के लिए ऐड करेंगे 100 ml चॉकलेट सॉस, 100 ml स्ट्रॉबेरी सॉस और तीसरे बोल में 2 टेबलस्पून वनीला एक्सट्रैक्ट। अब इन्हें मिक्स करेंगे। वनीला, स्ट्रॉबेरी और चॉकलेट। लीजिए, ये हो गया। अब ठंडे किए गए ओरियो बेस पर हम डालेंगे चॉकलेट मिक्सचर। इसे 15 से 20 मिनट के लिए फ्रीज करेंगे और उसके बाद इस पर डालेंगे स्ट्रॉबेरी मिक्सचर। फिर उसे भी 15 से 20 मिनट के लिए फ्रीज करेंगे और उसके ऊपर डालेंगे हमारा वनीला मिक्सचर। फिर इसे 2 घंटे के लिए फ्रीज करेंगे। उसके बाद इसे सजाएंगे कटी हुई स्ट्रॉबेरीज से। तो लीजिए, तैयार हो गया हमारा नियोपॉलिटन केक। क्यों है ना ये शानदार? इस खूबसूरत केक को आसानी से बनाइए और अपने खास दिनों को और भी खास बनाइए। गर्मियों में सबकी एक ही पसंद होती है, वाटरमेलन। तो इन गर्मियों को और भी मजेदार बनाइए वाटरमेलन केक के साथ। वाटरमेलन केक बनाने के लिए हम लेंगे 90 ग्राम बटर, 220 ग्राम शुगर, आधा टेबलस्पून नमक और इन्हें अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे 1 अंडा, 1 टेबलस्पून वनीला एक्सट्रैक्ट। इन्हें भी साथ में अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब मिलाएंगे 220 ग्राम केक फ्लावर, 1 टेबलस्पून बेकिंग सोडा और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब डालेंगे 150 ml बटर मिल्क और इन सबको अच्छी तरह फेंट लेंगे। अब मिलाएंगे 1 टेबलस्पून रेड फूड कलर और फेंटते वक्त ध्यान दें कि इसमें लम्प्स ना रहें। अब इसमें 120 ग्राम चॉकलेट चिप डालकर इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब इस बैटर को एक केक मोल्ड में डालकर फैला लेंगे और इसके बाद इसे 170 डिग्री पर बेक करेंगे, वो भी 30 से 40 मिनट के लिए। अब इस बेक किए हुए केक को एक ट्रे पर शिफ्ट करेंगे। ऊपर से हम डालेंगे पिंक आइसिंग। इसे अच्छी तरह फैला लेंगे और किनारों पर भी पिंक आइसिंग बिल्कुल स्मूथली स्प्रेड करेंगे और उसके ऊपर लगाएंगे ग्रीन आइसिंग और एक स्पैचुला की हेल्प से इसे भी स्प्रेड करेंगे। अब इसके बाद केक के ऊपरी हिस्से पर स्पैचुला से इस तरह से एक स्पाइरल डिजाइन बनाएंगे। अब इसके बाद ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे थोड़े से चॉकलेट चिप्स। अब बचे हुए ग्रीन हिस्से पर सजावट के लिए हम इस पर लगा देते हैं ग्रीन जेलीज। तो लीजिए, तैयार हो गया है हमारा यम यम किचन स्पेशल वाटरमेलन केक। अब समर बर्थडे पार्टीज को बनाइए और भी मजेदार इस सुपर कूल वाटरमेलन केक के साथ। हेलो दोस्तों, यम यम किचन में आज हम बनाने जा रहे हैं ललचाने वाला डोनट केक। इसे बनाने के लिए लेंगे एक बोल में 430 ग्राम केक मिक्स, 3 अंडे, 300 ml दूध और इन सभी को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब इस मिक्स को एक बेकिंग बोल में हम डाल देंगे और 170 डिग्री सेल्सियस पर 30 मिनट के लिए बेक होने देंगे। जब ये बेक हो जाए तो इसे निकालकर ठंडा होने देंगे। उसके बाद एक ट्रे पर रखकर ऊपरी हिस्से को इस तरह से अलग कर देंगे। अब एक स्पून की मदद से हम बीच के हिस्से को इस तरह से अलग करते जाएंगे। ध्यान रहे, इसके बाद ट्रे को क्लीन करना बहुत जरूरी है। अब इस हिस्से को हम भरेंगे व्हाइट चॉकलेट गनाश पिंक कलर से। अब केक टॉप के अलग हिस्से को इसके ऊपर रखकर हम लगाएंगे ब्राउन बटर क्रीम और एक स्पैचुला की मदद से इसे बराबर करते चले जाएंगे। इसके बाद रखेंगे पिंक फॉन्डेंट की एक लेयर
इसे अच्छे से प्रेस करेंगे, फिर एक सिलिकॉन ब्रश पर पानी लगाकर इसे सेट कर देंगे और ऊपर से डालेंगे कुछ रेनबो स्प्रिंकल्स। ये दिखने में जितना अच्छा और रंग बिरंगा नजर आ रहा है, खाने में भी उतना ही स्वादिष्ट है। तो आप सोच क्या रहे हैं? इसे बनाइए, खुद भी खाइए और अपने दोस्तों को भी खिलाइए। एंजॉय! तो आज हम यम यम किचन में बना रहे हैं कोकोनट केक। एक बोल में डालेंगे 10 ग्राम चीनी, नमक, वनीला एक्सट्रैक्ट, 30 ml पानी, 2 एग योक और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे 40 ग्राम केक फ्लावर और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऊपर से डालेंगे 25 ml तेल और मिक्स करेंगे। अब एक दूसरा बोल लेते हैं, उसमें डालेंगे 2 एग व्हाइट्स, आधा चम्मच नींबू का रस और इसे अच्छे से फेंट लेंगे। फिर डालेंगे 35 ग्राम चीनी और इसे तब तक फेंटते रहेंगे जब तक ये इस तरह की क्रीम में ना बदल जाए। तो हम इस सफेद मिक्स को इस पीले मिक्स में मिला देंगे। अब एक स्पैचुला की मदद से इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे 2 अलग अलग बोल्स में भर देंगे। अब इसे 180 डिग्री पर 15 मिनट के लिए बेक होने देंगे। अब एक पैन में डालेंगे 10 ग्राम कॉर्नफ्लावर, 15 ग्राम चीनी और 1/4 चम्मच नमक। इन्हें मिक्स कर लेंगे। इसमें डालेंगे 100 ml नारियल का दूध और साथ ही डालेंगे 100 ml नारियल पानी, 50 ग्राम कोकोनट का गूदा और कुछ पैंडन लीव्स। अब इन्हें मिलाकर कुछ देर पकने देंगे और उसके बाद गैस को बंद कर देंगे। ये कुछ इस तरह का दिखने लगेगा। तो इस पैन को गैस से हटाते हैं और रखते हैं दूसरा पैन। डालेंगे कॉर्नफ्लावर, 15 ग्राम केक फ्लावर, 60 ग्राम चीनी, 15 ग्राम मिल्क पाउडर। अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद डालेंगे 60 ml दूध, 250 ml पानी और 1 अंडा और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब डालेंगे पैंडन लीफ, खाने वाला रंग और हमें मिल गया ये हरे रंग का मिक्सचर। इसके बाद एक अलग ट्रांसपेरेंट कप में हम डालेंगे पहले से बनाया गया सफेद मिक्सचर। उसके ऊपर रखेंगे हमारा बेक किया गया केक और इसे सजाएंगे इस हरे मिक्सचर से और ऊपर से एक छोटा सा हरा फूल, थोड़ी सी डार्क चॉकलेट और बीच में रखेंगे एक चोको फिल्ड मंची। तो ये लीजिए, तैयार है हमारा यमी कोकोनट केक। आज यम यम किचन में हम जानेंगे केक्स की अलग अलग स्टाइल कटिंग। तो इसके लिए सबसे पहले लेंगे एक बटर केक, फिर इसे इस तरह के हिस्सों में कट कर लेंगे ताकि हमें कॉकटेल ग्लास की शेप मिल जाए। ऊपर से डालेंगे बटर क्रीम के बहुत सारे स्कूप्स। फिर एक स्पैचुला की मदद से इसे इस तरह से फैलाकर अच्छी तरह से बराबर कर लेंगे। अब इसके बाद एक पाइपिंग बैग में भरेंगे थोड़ी सी क्रीम और उसे इन बचे हुए हिस्सों पर बारी बारी से इस तरह लगा देंगे। अब थोड़ी क्रीम को हम इस हिस्से पर भी लगाते हैं। अब इस छोटे से हिस्से पर लगाते हैं थोड़ी पीली क्रीम। इसे बॉर्डर करेंगे थोड़ी सी हरी क्रीम के साथ। डालेंगे ऊपर से थोड़े पाइन नट्स और साथ ही स्प्रिंकल करेंगे थोड़ी सी रॉक कैंडीज। तो लीजिए, तैयार है हमारा कॉकटेल ग्लास शेप्ड केक। अब इस केक को अलग अलग छोटे छोटे हिस्सों में काट कर आप अपने मेहमानों को सर्व कर सकते हैं। हमें यकीन है उन्हें बहुत पसंद आएगा। अब बारी है दूसरे केक की। एक राउंड शेप केक लेंगे, उसे बीच में से इस तरह काटेंगे और उनके बीच फिक्स करेंगे एक स्क्वायर शेप केक। अब इस पूरे केक को हम लाल रंग की फ्रॉस्ट क्रीम से इस तरह सजा देंगे ताकि आपको मिल जाए एक स्वीट हार्ट शेप। फिर फॉन्डेंट से बने रिबन को हम केक पर इस तरह से लगा देंगे। तो लीजिए, तैयार है आपका खूबसूरत हार्ट शेप्ड केक। इसे कट कीजिए और इसका मजा लीजिए। उम्मीद है ये आप सबको बहुत पसंद आएगा। अब तीसरे सेट के लिए हम लेंगे एक रेक्टेंगुलर शेप्ड केक। अब ये डॉटेड लाइंस देख रहे हैं आप? हम इस केक को इसी शेप में काटने वाले हैं। इसके बाद केक के बचे हुए हिस्सों को हम अलग निकाल देंगे। इसके बाद पाइपिंग बैग्स में भरी गई अलग अलग रंगों की क्रीम को हम इस केक पर लाइन बाय लाइन इस तरह से लगा देंगे। हमने चुना है बैंगनी, नीला, गुलाबी और सफेद रंग। इसके बाद स्पैचुला की मदद से इन लाइंस को हम इवनली स्प्रेड कर देंगे और फिर इस केक के ऊपर रखेंगे कलर्ड क्रीम फ्रॉस्टिंग। हमने चुना है पर्पल, नीला और गुलाबी रंग। जब फ्रॉस्टिंग पूरी हो जाए तो इसके बाद हम ऊपर से डालेंगे कुछ पर्ल स्प्रिंकल्स। रंग हमने चुना है पीला और सफेद। तो लीजिए, हमारा आखिरी स्टाइल कटिंग केक भी तैयार है। तो इसे आप भी खाइए, अपने मेहमानों को भी खिलाइए और इसका मजा लीजिए।